الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم میرے معزز مسلمان بزرگو عزیز بھائیو اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے اور پورے عالم اسلام میں عام طور پہ جمعے کے دن اہل اسلام کے سامنے یہ پیغام پیش کیا جاتا ہے جمعے کے خطبے میں عام طور پہ یہ آیت پڑھی جاتی ہے اور یہ خطبے کا جزو ہے عربی نہیں جانتے عربی سے ناواقف ہوتے ہیں تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید یہ عبادت کا ایک وظیفہ ہے اس میں کیا پیغام ہے لیکن اس میں ایک زندگی بھر کا منشور ہے پورے معاشرے کے لیے ایک دستور العمل ہے زندگی بھر کا ایک منشور ہے اور اللہ کریم کا یہ پیغام ہے کہ ان اللہ یأمر بالعدل ان اللہ یأمرکم بالعدل تم عدل کے اصول اپناؤ اور احسان کو اپنا شعار بناؤ عدل احسان عدل کے اصول اپناؤ یہ پوری زندگی کے لیے ایک منشور ہے عدل بغیر عدل و انصاف کے ایک گھر کی چھوٹی سی دہلیز وہ پرسکون نہیں ہو سکتی ظلم زیادتی ناانصافی تو اتنی بڑی دنیا یہ ظلم کے ساتھ امن اور سلامتی کا گہوارہ کیسے بن سکتی ہے امن اور سلامتی چاہے گھر میں مطلوب ہے چاہے اپنے قوم میں چاہے پوری عالم میں یہ اسی منشور سے آئے گا جس منشور کا اللہ کی طرف سے اعلان ہے ان اللہ یأمر بالعدل انصاف جیسے آسمان سے پانی برستا ہے تو اس کا رنگ کوئی نہیں ہوتا بے رنگ ہوتا ہے تو بتایا کہ انصاف بھی ایسا ہو کہ یہ نہیں کہ اپنی برادری ہے اپنی زبان ہے اپنا ہم مذہب ہے اپنا قریب ہے تو طبیعت میں انصاف کے جذبات پیدا ہوں نہیں جس معاشرے میں رہ رہے ہو جس سوسائٹی میں رہ رہے ہو پوری قوم کو خوشگوار ماحول دینا ہے تو پھر یہ انصاف ٹریڈ مارک نہیں ہے اس میں بلکہ پھر یہ انصاف سب کے لیے ہے اپنے ہوں یا بیگانے ہوں دور کے ہوں یا قریب کے ہوں حتیٰ کہ ہم مذہب ہوں یا غیر مذہب کے ہوں معاشرے کو سوسائٹی کو ملک کو عالم کو امن اور سلامتی کا گہوارہ بنانا ہے تو پھر انصاف انصاف لانا ہو لیکن جہاں اللہ کی نافرمانی ہو یا قوم کے حق میں نا انصافی ہو تو وہاں پھر امن اور سلامتی نہیں رہتی لوگوں کے ہاں انصاف کا معیار بھی معنی بھی بہت دھندلا سا ہو گیا ہے جب کوئی چیز موجود نہیں ہوتی تو اس کا معنی اور مفہوم بھی دھندلا ہو جاتا ہے
इंसाफ अल्लाह के हक में भी है और इंसाफ का ताल्लुक मखलूक के हक में भी है। वमन अज़लमु मिम्मन कज़बा अला अल्लाह, जो अल्लाह के हक में इंसाफ नहीं करते वो भी ज़ालिम है, और जो मखलूक का हक पामाल करते हैं वो भी ज़ालिम है। अगर यूं कही जाए कि इस्लाम का मुख्तसर सा तारुफ और इस्लाम की मुख्तसर सी तारीफ क्या है, मेरे पास वक्त कम है, मुख्तसर सी बात, तो उसे आप पैगाम दे सकते हैं। इस्लाम नाम ही अदल का है कि अल्लाह के हक में इंसाफ और मखलूक के हक में इंसाफ। आज दुनिया इसी इंसाफ से महरूम है और आज दुनिया अमन और सलामती की नेमत से भी महरूम, इसी अमन और सलामती से, इसी अदल से महरूम है। तो नतीजा यह है कि आज फसाद और जुल्म हर तरफ रिवाज है, उसका उसको फरोग है। इंसाफ और इंसानियत ने देखा, इंसानी तारीख में है कि जब ये दुनिया में ये अदल व इंसाफ था तो हर शख्स घर में सुकून से सोता, सोना उछालता हुआ जाता, कहीं पड़ाव डाल लेता, हर शख्स की जान माल इज्जत आबरू का तहफ्फुज़ था, अदल जो था, इंसाफ जो था। लेकिन आज मुसलमान चाहता है इस्लाम भी ना हो, अदल भी ना हो और सबके हकूक का तहफ्फुज़ भी हो जाए। दुनिया में आज तक कहीं नहीं हुआ। बज़ाहिर मादी नक्शों के लिहाज से बड़ी हुकूमतें हैं, बड़े बड़े इक्तदार हैं, लेकिन हर जगह जुल्म की एक दास्तानें हैं। इस्लाम के अदल से जो महरूम है, घर की दहलीज में अगर इंसाफ ना हो, बताइए वहां सुकून नहीं आ सकता, वहां जिंदगी खुशगवार नहीं हो सकती। एक घर में सब कुछ हो, जैसे अल्लाह ने हमारे मुल्क में सब कुछ रखा है, लेकिन कमी कहां है, कमी कहां है कि आज माशरा अदल व इंसाफ की दौलत से इस अखलाक से खाली होता जा रहा। चीजें तो बहुत हैं, चीजें भी आ गई, मशीनें भी आ गई, लेकिन इन चीजों और मशीनों को इस्तेमाल करने वाला ये जालिम है। इसके मिजाज में ज्यादती और जुल्म है। अदल और इस्लाम नाम ही अदल का है। एक शख्स आया प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह, उहिब्बु अन अकूना अअदल अन्नास, मैं इंतहाई इंसाफ की जिंदगी गुजारना चाहता हूं। सुभान अल्लाह, आपने एक शानदार पैमाना दे दिया कि हर आदमी और रहती दुनिया तक, मुसलमान अपनी जिंदगी का जायजा एहतसाब कर सकता है कि मेरी जिंदगी में यह इंसाफ कितना है। दूसरों पर उंगली उठाना तो बहुत आसान है, अपनी खामियों को देखना यह अकलमंदी है। या रसूलल्लाह, उहिब्बु अन अकूना अअदल अन्नास, मैं सबसे बड़ा इंसाफ पसंद बनना चाहता हूं। तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उहिब्बु लिन्नास मा तुहिब्बु लिनफ्सिक तकुन अअदल अन्नास, उहिब्बु लिन्नास मा तुहिब्बु लिनफ्सिक तकुन अअदल अन्नास, जो तुम अपने लिए चाहते हो, जो तुम्हें अपने लिए पसंद है, जो तो रवैया तुम्हें अपने लिए पसंद है, जो तर्ज अमल तुम्हें अपने लिए अच्छा लगता है,
यही दूसरों के लिए इख्तियार करना, इसका नाम इंसाफ है, इसका नाम अदल है। लेकिन यहां पैमाने बदले हुए हैं ना, अपने लिए कुछ और पैमाना है, दूसरों के लिए कुछ और पैमाना है। अदल तो यह है कि जिसको जितना देना है दे दो, जिसके लिए जितना करना है कर लो, जो जिम्मेदारी तुम्हारी सपुर्द है उसे पूरा करो, ये तो अदल है। एहसान ये है, एहसान ये है कि कुछ ज्यादा कर दो, कुछ ज्यादा दे दो, और कोई तुम्हारे साथ इंसाफ ना करे फिर भी तुम उसके साथ इंसाफ करो, ये नेकी है, ये एहसान है, ये अखलाक है, ये आला दर्जे के अखलाक है। जो तुम्हारे साथ अच्छा नहीं कर रहा तुम उसके साथ फिर भी इंसाफ करो, ये अखलाक है, ये एहसान है, ये आला दर्जा है। चीजें बन जाएं, वसाइल आ जाएं, मशीनें आ जाएं, मादियत के नक्शे बड़े हो जाएं, बद अखलाक गिर जाएं, वो जिंदगी जहन्नम बन जाती है, वहां जिंदा रहना मुश्किल हो जाता है। आदमियत खत्म हो गई ना, इंसानियत पर मौत तारी हो गई, इखलाक का जोहर नापैदा हो गया, तो मशीनें किस काम की आएंगी? मादी नक्शों के बड़े बड़े साइज, उससे क्या फायदा होगा इंसान को? जिसने उन मशीनों को इस्तेमाल करना है वही मुजरिम का, जुर्म का आदि है। तो वसाइल बढ़ते चले जाएंगे, फिर तो मसाइल बढ़ते चले जाएंगे। तो हर जुमे को अहले ईमान के लिए यह पैगाम आता है कि इंसाफ, इन्नल्लाह यामुरुकुम बिलआदल, अल्लाह तुम्हें इंसाफ के उसूल अपनाओ जिंदगी पर, पूरी जिंदगी इंसाफ पे लेके आओ। और मेयार यही है कि जो अपने लिए पसंद करते हो, जो रवैया अपने लिए चाहते हो, जो चीज तुम्हें अपने लिए चाह पसंद है वही रवैया दूसरों के लिए इख्तियार करो, ये अदल है, ये इंसाफ है, इसे अपनाओ। और सच ये है कि ये अगर किसी छोटे से जमात में आ जाए, मजमुओं में आ जाए, या पूरे माशरे में आ जाए, पूरी कौम में आ जाए, तो वहां अमन और सलामती आ जाए, हर एक को दूसरे से राहत होने लगे। ये पैगाम तो दीन का है, ये पैगाम तो इस्लाम का है, ये पैगाम तो कुरान का है, आ जाए। लेकिन जब माशरा इस खूबी से, इस खुलुक से महरूम होगा, फिर अल्लाह का कानून है, वकदालिका नवल्ली बादुम ज़ालिमीन बादुम बिमा कानू यक्सिबून, कि जब कौमें जुल्म और ज्यादती की आदि बन जाएं, अल्लाह की नाफरमान बन जाएं, तो फिर जिसके हाथ में इख्तियारात आते हैं वो उससे बड़ा जुल्म इन पे ठाता है। ये अल्लाह का कानून है, वकदालिका नवल्ली बादुम ज़ालिमीन बादुम बिमा कानू यक्सिबून, तुम्हारी बदआमालियों की वजह से और तुम्हारी जुल्म और नाइंसाफी की वजह से तुम पर उससे बड़े जालिम मुसल्लत होंगे। चंद बुरे लोग पूरा माशरा नहीं खराब कर सकते, चंद बुरे लोग पूरा माशरा, पूरी कौम नहीं खराब कर सकते। अगर चंद बुरे लोग आ जाएं और कौम अच्छी हो जाए तो उनका दम घुटने लगता है, उनके लिए वहां जीना मुश्किल हो जाता है। लेकिन जब कौम का मिजाज खराब हो जाता है, वो अल्लाह की नाफरमानी पे खुशी महसूस करे और मखलूक के साथ ज्यादती और जुल्म पर उसकी जिंदगी खड़ी हो, तो फिर जिसके हाथ में इख्तियारात आएंगे उससे बड़ा जालिम आएगा।
उससे बड़ा जुल्म होगा। फिर जब भी मातहत, जब भी मातहत ना इंसाफी की जिंदगी गुजारेगा, चाहे वो घर में हो, चाहे वो सोसाइटी में हो, चाहे वो मुल्क में हो, जब जुल्म और ज्यादती और ना इंसाफी की जिंदगी गुजारेगा तो उस पर फरिश्ते सिफत इंसान नहीं होंगे। अदलो इंसाफ को अपनाने वाली मखलूक नहीं आएगी, ये अल्लाह का कानून नहीं है। आमालुकुम उम्मालुकुम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदियों सालों पहले अपनी उम्मत को तंबीह फरमाई थी कि जैसे तुम रहोगे ऐसे बाइख्तियार लोग तुम पर होंगे। अदल कितना है, हर शख्स अपने घर की दहलीज में, अपनी निजी जिंदगी में, अपने कारखाने में, अपनी फैक्ट्री में, अपने बाजार में, अपने दाएं बाएं जिंदगी में, जहां वो बाइख्तियार है, देखे इंसाफ कितना कर रहा है कि इस पर जिम्मेदारियां हैं और जिसका इस पर हक है उसकी अदायगी कितने इंसाफ के साथ, कितनी दयानत के साथ, बगैर मजहब के और बगैर खौफ खुदा के और बगैर अल्लाह के यहां हाजिरी की जवाबदेही के, ये अदलो इंसाफ नहीं आ सकता, ये अदलो इंसाफ नहीं आ सकता। और यही सारी जिंदगी का जोहर है, यही अमन और सलामती का जोहर है, इसी से इंसानियत को राहत और इसी से इंसानी जिंदगी के अंदर सुकून आया करता है कि अदल आ जाए, हर एक को यह एहसास हो कि जो मुझ पे जिम्मेदारी है, जो मुझ पे हक है, जो मैंने अदा करना है, जो मैंने पूरा करना है, वो पूरा कर रहा है। तो ये हर जुमे में अहले ईमान के सामने ये पैगाम आता है, इन्नल्लाह यामुरुकुम बिलआदल, अल्लाह तुम्हें इंसाफ की बात करता है और तुम्हें तलकीन करता है कि तुम इंसाफ के उसूल अपनी जिंदगी में अपनाओ, हर एक के साथ इंसाफ, अपना बेगाना, दूर का करीब का, कम हैसियत बड़े ऐसे इंसाफ का दामन न छोड़ो। बल्कि यूं कहा, वला यजरिमन्नकुम शनानु कौमिन, अल्लाह तआदिलो, हत्ता कि अगर तुम्हारे किसी के साथ दुश्मनी है तो ये तुम्हें दुश्मनी भी जुल्म पे आमादा न करे। अगर किसी के साथ दुश्मनी है, रिश्तेदार है, खानदान है, कोई है, तो मुसलमान हो, मुसलमान होता ही इंसाफ पसंद है और इंसाफ की जिंदगी पे खड़ा होता है, दूसरों की दुश्मनी भी तुम्हें जुल्म पे आमादा न कर। तो मेरे अजीजो, हमारे दीन इस्लाम का एक बड़ा खुलुक है, बड़ा खुलुक, बड़ा अखलाक ये है कि जिंदगी अदल की हो, और उससे बढ़कर कोई खुशनसीब आदमी है तो फिर अदल से बढ़कर जितना देना है उससे बढ़कर दे रहा है, जितना कर रहा है उससे बढ़ के कर रहा है, ये एहसान है, ये आला अखलाक है। और इस आला अखलाक की तरफ अल्लाह के नबी की बशारत है, फरमाया जो आला खुलुक इख्तियार करेगा, आला खुलुक इख्तियार करेगा तो उसकी अलामत बता, उसको इनाम बताया, कोई आदमी जिंदगी की हर रात तहज्जुद में गुजार दे और जिंदगी का हर दिन रोजे से गुजार दे, जहां वो मर्तबा पाएगा अच्छे अखलाक वाला भी वहीं पाएगा। अल्लाह ताला ये इस्लाम की खूबियां हम सबको नसीब फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।